तो फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ ये छोटा सा दिखने वाला जायफल का ज़बरदस्त नुस्खा, जो सर्दी में हमारे लिए बहुत ही उपयोगी साबित होता है। नमस्कार फ्रेंड्स, मैं वंदना स्वागत करती हूँ आपका अपने एमसीपी होम क्रिएशन चैनल में। तो आज मैं आपको बताने जा रही हूँ इस जायफल से जो है हम अपने बच्चों को सर्दी जुकाम से कैसे बचा सकते हैं। ये इस तरीके का छोटा, अगर आपके पास कद्दूकस हो, अदरवाइज़ बड़ा भी चलेगा, तो जायफल को हल्का सा आप रखेंगे तो ये घिसना स्टार्ट हो जाएगा। देखिए, ये नीचे घिसना स्टार्ट हो रहा है। ये देखिए, ये हमने इस तरीके से घिस लिया है। इसको हमने पाउडर फॉर्म में कर लिया है इस तरीके से घिस के। तो अब हमें अपने घर में छोटे बच्चों, वैसे तो ये 10, 12, 15 साल तक के बच्चों को भी दे सकते हैं, बड़े भी ले सकते हैं, बट बच्चों के लिए ज़्यादातर कारगर ये साबित होता है। लेकिन अगर ज़्यादा सर्दी जुकाम हो, जो कि बहुत ही ज़्यादा परेशान कर रहा है, तो आपको डॉक्टर के पास भी ज़रूर जाना पड़ेगा। बट हल्की फुल्की सर्दी जुकाम में, और आप नॉर्मली भी सर्दी में डेली बेसिस पे भी अगर आप एक मेडिसिन के थ्रू जो है आप देते हैं, तो बहुत ही फ़ायदेमंद साबित होता है। बल्कि जुकाम बच्चों को लगेगा ही नहीं, सर्दी भी नहीं लगेगी। तो देखिए किस तरीके से इसको जो है देना है। ये देखिए, एक पिंच, एक पिंच जो है हमें इतना, ये न्यू बॉर्न बेबी की डोज है। आप इसमें जो है थोड़ा सा शहद मिला के उसको दे सकते हैं। और बड़े बच्चे को 3 से 4 साल, 2 से 3 साल तक के बच्चे को आप 2 पिंच जितना जो है जायफल दे सकते हैं। और इसमें जो है हम अब हनी मिक्स कर लेंगे। मैंने लिया है ये फॉरेस्ट का हनी, प्योर जो है। बाकी आप इसमें डाबर का या कोई और भी आप ले सकते हैं, पतंजलि वगैरह, जो भी आप लेना चाहे आप ले सकते हैं, जो घर पे अवेलेबल हो। हनी आप ले लेंगे इसमें। और ये देखिए, इस तरीके से हनी लेके आप इसको जो है मिक्स कर लीजिए। और ये जो है आप हनी और जायफल का जो है मिक्सचर आप अपने बच्चे को पिला सकते हैं। कभी भी आप दे सकते हैं, रात में, दिन में, दोपहर में, सुबह, आप कभी भी दे सकते हैं। बट दिन में सिर्फ एक ही बार दीजिएगा, 2 बार या 3 बार नहीं दीजिएगा, क्योंकि जायफल गर्म होता है तो तासीर गर्म होती है। तो मैं अपनी बेटी को भी जो है ये जायफल शहद में मिला के देती हूँ सर्दियों में डेली बेसिस पे। आप इसे इस तरीके का पाउडर बनाकर घिस कर स्टोर भी कर सकते हैं। 1 महीना तक स्टोर करके रख सकते हैं। वैसे तो ये ख़राब नहीं होता, बट घिस कर आप ज़्यादा देर तक स्टोर ना करें। इंस्टेंट पे आप करते हैं तो इतना आपका ये घिस जाएगा जितना आपको ज़रूरत है। तो इस तरीके से जो है आप सर्दी से अपने बच्चों को बचा सकते हैं। वीडियो अगर पसंद आई है तो मुझे सपोर्ट करने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही बने बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिएगा और मेरी वीडियो को लाइक और शेयर कीजिएगा।